अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम तौकीर अहमद है। मैं KPK का रहने वाला हूँ। खानपुर डैम से ऊपर एक विलेज दारतियाँ है। तो मुझे तकरीबन 1.5-2 साल से अचानक कमर में दर्द हुआ। फिर उसके बाद मैं काफ़ी डॉक्टरों के पास गया हूँ, न्यूरो सर्जन के पास। उन्होंने टेस्ट किए हैं तो कहते हैं जी कि आपके L4 L5 का मसला है और नस दबी हुई है, इसका ऑपरेट होगा। उसके बाद मुझे मेडिसन से भी कोई फ़र्क नहीं पड़ा। हकीमों के पास भी गया हूँ, उन्होंने कहा जी ठीक हो जाओगे। लेकिन मेरे एक भाई हैं जानने वाले, उन्होंने मुझे मशवरा दिया है कि यार एक CPT लेने का है, तो आप बेहतर होगा कि उनसे रब्ता करें। तो जब मैं यहाँ पे आया तो मुझे बहुत ज़्यादा तकलीफ़ थी, मेरी दोनों टांगें सुन्न थी और कमर में भी बड़ा शदीद दर्द था, ऊपर ये पीछे पट्ठों में भी जलन थी। लेकिन 2 दिन के इलाज से आज अल्लाह का शुक्र है कि मैं तकरीबन 70% ठीक हो गया हूँ। और बाकी जो मरीज़ हैं मोरो के, शटीका के, उनको मेरा यही मशवरा है कि वो आगे पीछे जाने के बजाय CPT पाकिस्तान से रब्ता करें। इंशाअल्लाह अल्लाह पाक उनको शफा देगा यहाँ से। और ये इनका ट्रीटमेंट काफ़ी अच्छा है, तो अल्लाह करेगा कि ठीक हो जाओगे। आज अल्लाह का शुक्र है कि मैं भी 70% ठीक हूँ।